Once again, welcome to Click Nicer and SattamPhotography.com. So आज हम एक ऐसी चीज, इट इज नॉट ए प्रोडक्ट, एक ऐसी कमोडिटी जो बहुत सारे लोग यूज करते हैं और बहुत फेमस है अमंग्स द लाइक मिलिट्री आर्मीज, द यंग लैड्स. बट पहले मैं बता दूं, फर्स्ट, सिगरेट स्मोकिंग इज इंजूरियस टू हेल्थ. तो इस लाइन से आपको आइडिया लग गया होगा. इट इज नॉट अबाउट प्रोडक्ट और इट इज नॉट अबाउट लाइक सिगरेट. It is about a lighter, Zippo lighter. One of the famous brands of America, and it started from like 1930s, जो अमेरिकन आर्मी में फेमस था बिकॉज Zippo लाइटर में एक ऐसी चीज है जो लाइक उसके एक शेड होता है जिसके कारण जब वो लाइटर हम ऑन करते हैं तो विंड के कारण वो फट से बुझ नहीं जाता, वो फ्लेम जो होता है फट से बुझ नहीं जाता. तो इसीलिए उसने पॉपुलैरिटी गेन करी है. तो जिप्पो लाइटर में एक व्हील होता है जो फ्लिंट स्टोन के साथ फ्रिक्शन के कारण आग पकड़ती है और वो फ्लेम जो आता है उसके साथ ही जो छोटे छोटे स्पार्क्स आते हैं जो चिंगारी हम बोलते हैं. इट इज वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल थिंग्स दैट यू कैन क्लिक एज ए फोटोग्राफर. सो ज्यादा डिले ना करते हुए जिप्पो लाइटर फेमस है. उसके कवर लीड जो ओपन हम करते हैं उसमें क्लिंग साउंड आता है, इस वजह से वो बड़ा फेमस है. फिर जो स्टोन है उससे जब आप व्हील को रोटेट करोगे तो फ्रिक्शन के साथ फायर पकड़ेगा, वो भी एक सिग्नेचर स्टेप है. तो ज्यादा डिले ना करते हुए लेट्स बिगिन द जिप्पो लाइटर फोटोग्राफी. सो कैमरा सेटिंग्स. कैमरा मैंने मोस्टली यूज किया है कैनन 1300D और उसमें सेटिंग्स है शटर. यू कैन ट्राई विथ एनी वन, बट जो मैंने बेस्ट क्लिक किया है वो है 1/4. शटर आप चेंज कर सकते हो. आईएसओ थोड़ा लो रखिए क्योंकि जो फ्लेम्स निकलेगा वो डिस्टिंक्ट आएगा. एक्सपोजर थोड़ा -1, 0 to -1 यू कैन ट्राई. तो उसमें फ्लेम्स की चिंगारी जो स्पार्क्स होते हैं बड़ी डिस्टिंक्ट दिखाई देगी. सो शटर 1/4, आईएसओ 200, 300, एक्सपोजर 0 to -1. और द बेस्ट थिंग, जितने कंटिन्यूस शॉट्स आप क्लिक करते रहोगे ना कंटिन्यूस मोड में, उसी तरह फ्लेम्स की स्पार्क भी क्लियर आती रहेगी. सो गो एंड ट्राई योर शॉट्स ऑफ जिप्पो लाइटर फोटोग्राफी. और लेंस के लिए आई हैव यूज्ड, बिकॉज मेरे पास तब लाइक बहुत सारे लेंस थे नहीं उस टाइम क्लिक करने के लिए. सो आई हैव यूज्ड कैनन का 1855mm एंड यू कैन ऑल्सो गो फॉर 55mm लेंस. ब्लर बैकग्राउंड आएगा तो ज्यादा क्लियर रहेगा, डिस्टिंक्ट रहेगा. सो at a dim light, you can use both this lens and go for your Zippo lighter photography. So why to wait? Grab your camera, rush and go for Zippo lighter click. You will get awesome photographs. So believe me, go and grab your camera and start clicking Zippo lighter photography. So signing off, Sattam Chakravarti from Click Nicer, SattamPhotography.com. Any doubt, any queries, please mention in the comment section. So please do like, subscribe, share. Please comment भी करते रहना यार. So thank you. Bye.